आज मैंने मंगाए हैं ये ईयरबड्स हैं नॉइस कंपनी की। पैकिंग ठीक है, नहीं कहीं से खोला है ना कुछ है। अब इसको हम ओपन करते हैं। वी खोला सही नहीं है, इसको फाड़ देखे फटी जा वही। हाँ ये अब निकला। ऊपर से ये गत्ता लगा हुआ है, इससे कोई मैटर नहीं है, पैकिंग तो ठीक है उसकी। अब हम इसको खोलेंगे। ये अमेजोन का ही टैप लगा हुआ है, तो फाड़ देंगे, निकाल देते हैं। चुप फाड़ो। चलो फुल चावल ये इसका बिल है, इसको रख लेते हैं, काम आएगा। ये ईयरबड्स ये दो ऊपर से सील होता है, यहाँ सील है, ऊपर से नीचे भी सील है। इसको हम रिमूव कर देंगे। थोड़ा भी खुलेगा नहीं, ये भी नीचे फोर है ये। इसको ओपन करेंगे। कुंचा वही कुंचा कुंजा कुंचा, मेरे पास कुछ काटने के लिए नहीं था, तो इसलिए मैं इसको खोल देता हूँ, जो लगा दिया है इधर ही। लाख ये बॉक्स ओपन किया, ये हमारे ईयरबड्स है। निकल जा। ये आपको गत्ता लग रहा होगा, लेकिन ये गत्ता नहीं है, ये एक फोम टाइप है, बहुत अच्छा है, इसलिए मैंने इसको रख लिया संभाल के, फेंका ही नहीं। इसमें इसकी यूएसबी है, डाटा केबल है इसमें इसकी। नहीं नहीं ये है इसकी अलग से रबर है, इसी में ये डाटा केबल है। ये दो पेयर अलग से है, एक ईयरबड्स में लगे हुए हैं पहले से ही। जो वारंटी कार्ड है इसका, ये कुछ स्टिकर्स है इसके, मैनुअल है। रख दो भाई, ये रख दो रख दो रख दो, इसको रख दो। स्टिकर है, रख लो संभाल के, काम आएंगे। ये भी हमने रख दिया, ये हमने संभाल के रख लिया, बहुत अच्छा है ये, लगा दो भाई। आप फाइनली ओपन करेंगे ईयरबड्स ये। यस ओके ओके, निकालो। ये हम ओपन करेंगे, ये देखिए, दिखने में बहुत अच्छे हैं, लुकिंग इज सो गुड। इसका जो केस दिया है वो भी बहुत अच्छा है। फाइनली हमने चेक कर लिए, कुरियर में हमारे ठीक निकला। अमेजोन से हमने ये मंगाए थे ईयरबड्स, नॉइस ईयरबड्स।